Hello children, today we are going to start poem Rain on the Roof. Okay, तो ये जो कविता है इसको पढ़ने से पहले जो ऊपर दिया गया उसको पढ़ते हैं. When the sky is covered with dark clouds and it starts raining, have you ever listened to the patter of sound rain on the roof? कह रहे हैं कि जब भी आकाश में बादल छा जाता है ना, काला बादल और अंधेरा हो जाता है एंड इट स्टार्ट्स रेनिंग और बारिश होने लगती है, तो कभी तुमने बारिश की बूंदों को छत पे सुना है? जब बारिश की बूंदें छत पे टप टप पड़ती हैं, इसकी आवाज़ पे कभी गौर किया है? व्हाट थॉट्स फ्लैश थ्रू योर माइंड एज यू हर्ड दिस मेलोडी ऑफ नेचर? जब प्रकृति के इस आवाज़ को सुनते हो तो तुम्हारे दिमाग में क्या चलता है, कौन सा सीन चलता है? रीड द पोएम टू फाइंड आउट व्हाट द पोएम ड्रीम्ड ऑफ व्हाइल लिसनिंग टू द रेन. तो इस पोएम को हम पढ़ेंगे और देखेंगे कि जब ऐसे ही काले बादल आकाश में छा जाते हैं और बारिश की बूंदें छत पे पड़ने लगती हैं, तो कवि के मन में कैसे विचार आने लगते हैं. When the humid shadows over all the starry spheres, and the melancholy darkness gently weeps in rainy tears. What a bliss to praise the pillow of a cottage chamber bed and lie listening to the patter of the soft rain overhead. कवि कहते हैं, जब जब सितारों से भरे हुए आसमान में गीली परछाइयाँ छा जाती हैं. गीली परछाइयाँ बादल को कहा गया है. और उदासी वाला अंधेरा बारिश रूपी आंसू बनकर धीरे धीरे रोने लग जाता है. ये कवि की अपनी भावना है. जब आसमान में काले बादल ताड़े वाले आसमान में काले बादल छा जाते हैं, काले बादल का परछाइयाँ छा जाती हैं और वो जो अंधेरा है उसको वो उदासी से इंगित करते हैं. कहते हैं कि उदासी वाला अंधेरा जब आंसू बनकर रोने लगता है ना, आंसू बनकर रोने लगता है मतलब जब रात को बारिश होती है, तो कभी कभी उसको अपने शब्दों में इस तरीके से बता रहे हैं कि आसमान में गीली परछाइयाँ छा जाती हैं और उदासी वाला जो अंधेरा है वो बारिश रूपी आंसू बनकर धीरे धीरे रोने लग जाता है. ये कवि की भावना है जब काली रात में बारिश होती है, जब रात में बारिश होती है तब. और तो अपने घर के कमरे में बिस्तर के तकिए के को दबाना और ऊपर से आती हुई मधुर बारिश की थपथपाहट को सुनते हुए लेटे रहना कितनी खुशी देता है. कहने का मतलब कि कभी उस बारिश की बूंदों को आंसू से तुलना करते हैं और कहते हैं, और जो वो अंधेरा छा जाता है ना, और काले बादल को गीली परछाइयों से तुलना करते हैं और अंधेरे को उदासी से, है ना. उसके बाद नेक्स्ट पैराग्राफ देखिए. एवरी टिंकल ऑन द सिंगल्स हैज़ एन इको इन द हार्ट एंड अ थाउजेंड ड्रीमी फैंसीज into busy being a start, and a thousand recollections weave their ear threads into oof as I listen to the patter on the rain upon the roof. और जब वो कभी छत पे पड़ने वाली बारिश की आवाज़ को सुनते हैं तो कंकरों पर पड़ने वाली आवाज़ जो है उनके दिल में गूंजने लगती है और हजारों स्वप्निल कल्पनाएं उनके व्यस्त मन में चलने लगती हैं. वो कल्पनाओं में खो जाता है उनका मन. हजारों यादें हवा रूपी धागा से ताना बाना बुनने लगती हैं. समझ गए. एंड ए थाउजेंड रिकलेक्शंस वेव मतलब बुनना. देयर एयर थ्रेड्स है ना, धागा रूपी कल्पना से ताना बाना बुनने लग जाता है. थर्ड पैरा. नाउ इन मेमोरी कम्स माई मदर as she used in years alone to regard the darling dreamers era. She left them till the dawn. Oh, I feel her fond look on me as I listen to this refrain, which is played upon the singles by the patter of the rain. कोट्सकिन ने की ये कविता है. लास्ट पैरा. लास्ट पैरे में कवि कह रहे हैं कि अब मुझे मेरी माँ की याद आ रही है ना,
और जो कुछ सालों पहले वे अपने प्रिय स्वप्न देखने वालों को प्यार करने आती थी और सुबह होने से पहले उन्हें छोड़ देती थी। अरे मैं तो माँ की प्यारी सी नज़र को महसूस करता हूँ जब भी वो इस गीत को सुनते हैं, जो बारिश को आवाज़ के द्वारा कंकरों पर बजाया जा रहा है। कहने का मतलब जब कंकर पर बारिश पड़ती है उसकी जो आवाज़ होती है तो उसको लगता है, कवि को लगता है जिससे कि वो प्यारी माँ की नज़र को महसूस कर रहे हैं और उनकी गीत को सुन रहे हैं जो कंकर पर बारिश के रूप में मधुर संगीत छेड़ रहा है। ओके चिल्ड्रन, नाउ write some word meaning. Okay, I have written here, you can note it. Starry, starry means तारों से जड़ी ना, आकाश तारों से जड़ी आकाश होता है ना रात में। स्फेयर एरिया को कहते हैं, बिफोर को कहते हैं, टिंकल मीन्स साउंड आवाज़, सिंगल्स मीन्स स्मॉल, पेबल्स मीन्स कंकर पत्थर, ह्यूमिड यानी गिली, ब्लिस मतलब हैप्पीनेस, मेलॉन्कली मतलब सैडनेस उदासी, चैम्बर रूम और कमरे को कहते हैं, फैंसीज इमेजिनेशन कल्पनाओं को कहते हैं, पैटर यानी साउंड ऑफ रेन और बारिश की थपथपाहट, फॉन्ड यानी लविंग प्यारा। ओके, कैसी लगी कविता बच्चों? ये कविता अगर आपको समझ में आई तो लाइक और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा और मुझसे जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू गाइस।